हेलो फ्रेंड्स, माय सेल्फ रसिका पकारिया फ्रॉम अरम कॉलेज. इन लास्ट लेक्चर वी वर लुकिंग एट द डिक्लाइन ऑफ द मौर्यन एम्पायर. ये मौर्यन एम्पायर क्यों डिक्लाइन हुआ, इसके सारे अपन रीजंस पढ़ रहे थे. फर्स्ट रीजन वाज द पार्टीशन ऑफ द मौर्यन एम्पायर. सेकंड वाज द वीक लेट मौर्यन रूल. थर्ड, अशोकास रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द डिक्लाइन. Then we were looking at the next point, pressure on the Mauryan economy and highly centralized administration. Then now we'll move towards the sixth point, that is the neglect of the northwest frontier. Ashoka was so busy in carrying our religious activity that he seldom paid attention to the northwest frontier of the Mauryan empire. See, Ashoka रिलीजियस एक्टिविटी में इतना बिजी था कि उसने कभी ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, ये जो मौर्यन एम्पायर है, उस पर कभी ध्यान ही नहीं दिया. द क्रिक टुक एडवांटेज ऑफ दिस एंड सेट अप किंगडम इन नॉर्थ अफगानिस्तान विच वॉज नोन एज बैक्टेरिया. तो अभी क्या हो गया, ग्रीक ने इस बात का एडवांटेज लिया एंड सेट अप द किंगडम इन नॉर्थ अफगानिस्तान विच इज नोन एज बैक्टेरिया. This was followed by a series of foreign invention which weakened the empire. See, अब क्या हो गया, इसी वजह से क्या हो गया, foreigners आ गए और धीरे धीरे empire weak हो गया. Now, significance of Mauryan age. A new era was opened in Indian history after the establishment of Mauryan empire. See, एक नया सिलसिला चालू हो गया history में after the establishment of Mauryan empire. It was very first time in history that whole India was politically united. See, ये पहली बार ऐसे हुआ था कि बाबा इंडिया was politically united. पूरा इंडिया एक हुआ था. In addition, from this period, history writing became clear because of accuracy in chronology and source. See, in addition from this period क्या हो गया, history writing एकदम clear हो गया just because of the accuracy. Along with this, indigenous and foreign literacy source were available in sample form. See, इसके अलावा क्या है, foreign literacy source भी available हो गए in sample form. This empire left records in a large number to write the history of this period. See, अभी empire में क्या हो गए, बहुत से records मिलने लग गए, बहुत से लिखे हुए records मिलने लग गए अभी. Also, some important archaeological finding associated with Maurya Empire were stone sculptures, a tremendous example of typical Mauryan art. See, और some important archaeological findings जो उस वक्त थे, they were the stone sculptures, a tremendous example of typical Mauryan art. Some scholars suggest that message on Ashoka's inscription was entirely different from most other rulers, which are symbol of powerful and indigenous Ashoka. And also he has more other ruler who adopted grand title. See, अभी कुछ scholars क्या बोलते हैं, ये जो Ashoka inscriptions है वो बहुत अलग थे और वो rulers और बहुत power, और वो बोलते देखिए ये ruler बहुत powerful है और indigenous है. Ashoka खुद ही एक humble था, बाकी ruler से ज़्यादा. So it's most surprising that the leader of nation regarded him as an inspiring figure. Now we'll move towards the last point, that is the decline of Mauryan period, Mauryan empire. यही point वापस उन्होंने बोला है. I think heading कुछ और लिखना रहेगा उनको, but कुछ और लिखना रहा था. A new era was opened in Indian history after the establishment of Mauryan empire. See, a new era was, एक नया इरा हो गया था इन द इंडियन हिस्ट्री आफ्टर द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ मौर्यन एम्पायर. इट वॉज वेरी फर्स्ट इन हिस्ट्री दैट होल इंडिया वॉज पॉलिटिकली यूनाइटेड. सी, ये हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ था कि बाबा पूरा इंडिया यहाँ पे यूनाइट हुआ था, लाइक होल कंट्री हैड कम ईयर टुगेदर, लाइक पूरा इंडिया यूनाइट हुआ था यहाँ पे. ये पहली बार ऐसे हुआ था हिस्ट्री में. ये तो इतने सारे राजा आए गए, बट इसके पहले कभी ऐसा कुछ नहीं हुआ कि द होल इंडिया गॉट यूनाइटेड. इन एडिशन फ्रॉम दिस पीरियड हिस्ट्री राइटिंग बिकेम अ क्लियर बिकॉज ऑफ एक्यूरेसी इन क्रोनोलॉजिकल एंड सोर्सेस. से उसके अलावा क्या हुआ, इस पीरियड में क्या हुआ,
हिस्ट्री राइटिंग बहुत क्लियर हो गया बिकॉज ऑफ एक्यूरेसी इन क्रोनोलॉजी एंड सोर्स अलॉन्ग विद दिस इंडिजिनियस एंड फॉरेन लिटरेसी सोर्स वेर अवेलेबल इन सैम्पल फॉर्म. इसके अलावा क्या है, बहुत सारे फॉरेन लिटरेसी वगैरह भी सब कुछ अवेलेबल थे इन एम्पल फॉर्म. एम्पल मतलब बहुत ज़्यादा थे, सब कुछ अवेलेबल यहाँ पे. दिस एम्पायर लेफ्ट एपिग्राफिक रिकॉर्ड्स इन लार्ज नंबर टू राइट हिस्ट्री इन एम्पल फॉर्म. अलॉन्ग विद दिस दिस एम्पायर लेफ्ट एपिकल रिकॉर्ड्स इन द लार्ज नंबर टू राइट द हिस्ट्री ऑफ दिस पीरियड. Also, some important archaeological findings associated with Mauryan Empire were stone sculpture, a tremendous example of typical Mauryan art. See. Also, some important archaeological findings. Important archaeological findings hai, they were associated with Mauryan Empire and there were stone sculptures. और ये सारे example बोलते हैं Mauryan art के. Some scholars see. Some scholars suggest that message on Ashoka inscription was entirely different from most other rules in which symbol of power and indigenous. यहाँ पर मैं last paragraph में पढ़ा था, वही सारा है almost. Ashoka, I'll just read it now. Ashoka, and also he was humble more than ruler who adopted grand title. So it's not surprising that leader of the nation regarded him as an inspiring figure. The first and also the last emperor whose border extended from Hindu Kush in the northwest to modern Karnataka. अब क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? The first and also the last emperor. अभी जो first और जो last emperor था, जिसका border it was extended from Hindu Kush in the northwest to modern Karnataka in south, and from Makran in the west to modern Bangladesh in the east. इसका ये एम्परर कितना बड़ा था, देखो हिंदू कुश नॉर्थ वेस्ट में था, वहाँ से लेके कर्नाटक तक जो साउथ में था, फिर मकरन जो वेस्ट था टू बांग्लादेश इन द ईस्ट. चंद्रगुप्त मौर्य हैड रीच्ड दोस साइंस फॉर देयर रीच्ड साइंटिफिक बॉर्डर ऑफ इंडिया फॉर विच द ग्रेट मुगल इल्ड एंड द ब्रिटिश रीजन फॉर देयर लाइफ वेंसेंट स्मिथ इन हिज ऑक्सफोर्ड हिस्ट्री ऑफ इंडिया. चंद्रगुप्ता मौर्य जो था वो क्या किया, उसने ऑलमोस्ट पूरे साइंटिफिक बॉर्डर्स पे अपना कब्जा किया था. ग्रेट मौर्यन पीरियड उस वक्त था वहाँ पे, जिसकी वजह से क्या है ये ब्रिटिश लोग भी अंदर जल्दी नहीं आ पाए थे. और ये सब लिखा हुआ है विंसेंट स्मिथ इन हिज ऑक्सफोर्ड हिस्ट्री ऑफ इंडिया. चंद्रगुप्त मौर्य इज द फर्स्ट ट्रूली हिस्टोरिकल एम्पायर ऑफ इंडिया फॉर द अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन दैट इज अवेलेबल for him in India and in foreign source alike is unmatched. अभी यहाँ पे क्या बोला है, ये जो चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य बहुत बड़ा सीनियर इज दैट द ये हिस्टोरिकल ये इतना अच्छा एम्परर था. इसका क्यों इसको हम अच्छा एम्परर बोल रहे हैं, क्योंकि उस वक्त सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी इन इंडियन एंड इन फॉरेन सोर्स अलाइक इज अनमैच्ड. भले वो इंफॉर्मेशन थोड़ी सी प्लस माइनस है, फॉरेन और इंडियन सोर्स में जो इंफॉर्मेशन अपने को मिली है भले वो इंफॉर्मेशन प्लस हर जगह सब इंफॉर्मेशन मैच नहीं होती, बट लिखा हुआ कुछ ना कुछ तो मिला अपने को बाय एनी अदर दैट इज अवेलेबल फॉर अदर ग्रेट एंशंट एम्परर सच एज सुदास बिंबिसारास अजत सूत्रस एक्सेट्रा. देखो फिर सुदास के मिले अपने को इन्फॉर्मेशन, बिंबिसारास का मिला, अजत सूत्रस का मिला एक्सेट्रा. द मौर्यन एम्पायर इज इम्पॉर्टेंट ऑल्सो बिकॉज विद द एडवेंट द क्रोनोलॉजी ऑफ द इंडियन हिस्ट्री बिकेम क्लियर. सी मौर्यन एम्पायर क्यों इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि उनकी वजह से ये जो क्रोनोलॉजी ऑफ इंडियन हिस्ट्री है वो पूरा क्लियर है. लाइक पहले बिंबिसारा राइट, देन पहले चंद्रगुप्ता, फिर बिंबिसारा, फिर अजस्त्र, फिर ये अशोका राइट. ये सारा क्रोनोलॉजिकली जो ऑर्डर चल रहा है इसके बारे में अपने के पास पूरी इंफॉर्मेशन है. देयर हैव बीन मेनी इंस्टेंस ऑफ इन्वेंशन ऑफ इंडिया बाय फॉरेनर्स एंड सब्सिक्वेंटली लॉस ऑफ इंडिपेंडेंस इन द लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ इंडिया, बट चंद्रगुप्त मौर्य वॉज द फर्स्ट टू डिफीट द फॉरेन पावर
एंड दैट टू अ पावरफुल किंग लाइक सिलाकस एंड ऑल्सो फोर्स्ड हिम टू क्रिएट हिज टेरिटरी फॉर चंद्रगुप्त मौर्य. सी अभी बहुत से क्या हुआ, अपने को बहुत से इंस्टेंस सुनाई दिए, बहुत से इंस्टेंस पता चले, जिससे को अपने को पता चलता है कि बाबा उस वक्त फॉरेनर भी आए थे और अपना इंडिपेंडेंस खतरे में था. बट चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया, ही वॉज द फर्स्ट हु डिफिटेड द फॉरेन पावर. राइट, चंद्रगुप्त मौर्य क्या था, वही था सबसे पहले जिसने फॉरेनर्स को डिफिट किया. और जो पावरफुल किंग थे जैसे कि सिलाकस, उसको भी उसने फोर्स किया कि उसको भी उसने इंडिया से निकाला. इवन ही वॉज किल्ड एंड उसने वापस सारा मौर्यन एम्पायर में डाला. सारा जो भी उसने जीता था टेरिटरी वो मौर्यन एम्पायर में उसने मर्ज कर दिया वापस. मौर्या वेर ऑल्सो द फर्स्ट टू फॉर्म डिप्लोमेटिक अलायंसेस और रिलेशन विथ फॉरेन पावर्स. से मौर्यन क्या थे, ये मौर्यन फर्स्ट थे जो अलायंस वगैरह फॉर्म किए और फॉरेनर के साथ उन्होंने अच्छे रिलेशन भी बनाए हैं. बराबर है ना, ग्रीक के साथ, इजिप्ट के साथ, साइरिया के साथ उनके क्या थे, उनका इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का रिलेशन था. अपन ने देखा था कि बाबा वो कॉटन, सिल्क, मेडिसिनल प्लांट इजिप्ट और साइरिया को भेजते थे. मैकेस्टिनी, डेलेमस एंड डेलोनियस हु वेर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द सिलेकस, एंटिकोलस एंड फिलेप्रस फिलोसोफी रिस्पेक्टिवली अटेंडेड द मौर्यन कोर्ट. सी अभी जो फॉरेनर्स लोग थे, मैगेस्टिनी, डिलेकस, डेलोसियस, ये क्या थे, ये रिप्रेजेंटेटिव थे. हर किसी किसी के तो रिप्रेजेंटेटिव थे, उन्होंने भी मौर्यन कोर्ट में अटेंडेंस लगाई थी. इवन दे यूज टू अटेंड द मौर्यन कोर्ट. फॉर द फर्स्ट टाइम एन इफिशियंट एडमिनिस्ट्रेशन वॉज सेट अप विच गाइडेड मैनी सच फ्यूचर अरेंजमेंट. सी फॉर द फर्स्ट टाइम क्या हुआ, फॉर द फर्स्ट टाइम क्या है, एक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन सेटअप हुआ था जो अच्छे से गाइड कर रहा था और सारा अच्छे से अरेंजमेंट हो जा रहा था. द ट्रेडिशन ऑफ इंस्क्रिप्शन, डेवलपमेंट ऑफ आर्ट एंड ऑल्सो द स्प्रेड ऑफ बुद्धिज्म आउटसाइड इंडिया वेर सम ऑफ द लैंडमार्क एसोसिएटेड विद दिस पीरियड. सी अब क्या हुआ, द ट्रेडिशन ऑफ इंस्क्रिप्शन एंड डेवलपमेंट ऑफ आर्ट, लाइक उस वक्त क्या था, आर्ट भी अच्छे से डेवलप हुआ था और बुद्धिज्म भी स्प्रेड हुआ था आउट ऑफ इंडिया, और ये सारे क्या थे, लैंडमार्क थे एसोसिएटेड विद दिस पीरियड थे. सी टुडे वी हैव वाइंडेड अवर सिलेबस. सी इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन मेल मी ऑन माई मेल आई डी इज rasika.pagaria@arahamadu.in. थैंक यू.